ज़लज़ले क्यों आते हैं? हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से किसी ने पूछा, ज़लज़ले क्यों आते हैं? इरशाद फरमाया कि जब औरतें गैर मर्दों के लिए खुशबू इस्तेमाल करें, जब औरतें गैर महरम मर्दों के सामने नंगी होने में झिझक महसूस ना करें, यानी ज़ना आम हो जाए, जब शराब और मौसीकी आम हो जाए, तो ज़लज़ले की तवक्का रखना।